काली रात में एक परी इंसानों की दुनिया में उतरी। उसकी चमक ने अंधेरे को रोशन कर दिया, लेकिन कुछ खूंखार गुंडों ने उसे देख लिया। लालच और शक्ति की चाह में वे उसका पीछा करने लगे। टूटी गलियों, टिमटिमाती लाइटों और डरावनी परछाइयों के बीच परी घिर गई। पहले तो वह डरी, फिर अपनी ताकत को याद किया। उसने हवा को आदेश दिया। तूफान उठा। जादुई रोशनी से उसने ढाल बनाई। गुंडों की चीखें अंधेरे में गूंज उठीं। आखिरकार वे हार कर गिर पड़े। परी आसमान की ओर देख मुस्कुराई। साहस ही असली जादू है।